इतना बड़ा घर तू तैयार कर रहा है फिर झूठ बोल के उसके ऊपर लिख रहा है कि हाजमीन फजली रबी ये मेरे रब का फजल गए जब इसका हिसाब लिया जाएगा कैसे हिसाब देगा तू हालांकि हजूर पागरी सला तो सलाम ने घर के ऊपर दूसरी मंजिल इसको नापसंद फरमाया है, कितना बंदे इसे रुके हैं ठीक है वक़्त की जरूरत है लेकिन रुके कितना बंदे एक सहाबी रसूल ने इसरा का घर बनाया यह हदीस का मफहूम है घर के ऊपर दूसरा घर बनाया तो हज़ूर पाकर ने कुछ फरमाया नहीं देखा कि घर के ऊपर दूसरा घर बना हुआ है तो आपने नापसंद फरमाया और आपके चेहरे का जो है ना वो हालत जो थोड़ी तवैय तब्दील हुई थोड़ी आपने नापसंद फरमाया तो फिर वो सहाबी जिन्होंने वो घर बनवाया था उनको जब पता चला कि हुजूर पाक रही सलाम को ये पसंद नहीं है आपने कुछ बोला नहीं आपने कुछ फरमाया नहीं कुछ इजहार नहीं किया सिर्फ़ और सिर्फ उसको देख कर चेहरे की हालत थोड़ी तब्दील हुई और वो सहाबी रसूल को जब पता चला कि मेरे महबूब को ये पसंद नहीं है तो हुजूर पाक नहीं सलात वाम अगले दिन उसी रास्ते से वापस गुजरे क्या देखते हैं उस घर का नामो निशान ही नहीं है तो आपने पूछा कि अ मेरे साहबा यहाँ पर कल एक घर था किधर गया तो फिर साहबा किराब अर्ज़ करने लगे यारसोल्ला हमारे माँ बाप आप पे कुर्बान हो जाए वो घर आपको पसंद नहीं आया तो उन तक पैगाम पहुँचा उन्होंने रातों रात जितना जल्दी हो सका उन्होंने वो घर गिरा दिया कि जो चीज़ हमारे महबूब को पसंद नहीं है हमारा उसके साथ कोई ताल्लुक नहीं है अरे जी बताएं आज कर रहा कोई इस पे अमल नमाज आकाकरी मरे सलात सलाम को मेराज़ में ऐसा तोहफा मिली जो आप अल्लाह के पास गए और लेकर आए आज हमने उसके साथ क्या सलूक किया ये सर पे रखी हुई दस्तार ये पाक पाकर सलात सलाम की सुन्नत है हमने इसके साथ क्या किया यह दाढ़ी हजूर पागली सलाम की प्यारी सुन्नत है हमने इसके साथ क्या किया सिर्फ मेरा सवाल सिर्फ और सिर्फ ये है कि जो बंदे ये दाढ़ी कटवाते किस लिए कटवाते हैं सिर्फ और सिर्फ यही बात है दाढ़ी कटवाने की सबसे बड़ी वजह जो गया है वो औरत ही है औरत को अच्छे लगे और तो कोई बात नहीं और तो कोई भी मसला नहीं है सिर्फ और सिर्फ इसलिए कटवाई जाती है और मैं ये ये भी पूछना चाहूँगा अपने भाइयों से अपने दोस्तों से अपने बुज़ुर्गों से कि यार इसको कटवा के क्या मिलता है यार कभी गुनाह से बचने की लज्जत तो महसूस करो हुजूर पागल सलाह सलाम ने फरमाया अपनी आँखों की हिफाजत करो कभी तो इन आँखों को गुनाहों से बचाओ फिर उसकी लज्जत महसूस करो कभी तो अपनी जुबान को गुनाहों से बचाओ फिर उसकी लज्जत महसूस करो कि इसकी लज्जत कितना है कभी तो कभी तो चेक करो और कभी तो हराम से बच के सिर्फ हलाल का एक रुपया कमा के उसको खा के तो देखो उसमें लज्जत कितना है हजरत जी एक तहकीक में पढ़ रहा था उसमें यह था जितना भी दुनिया के खाने हैं जितना भी दुनिया के फल हैं जितना भी चीज़ें हैं जितना मशरूबात हैं जो भी चीज़ें हैं ये जायके पे जायका और कुछ भी नहीं है और वो जायका सिर्फ ये ये ज़ुबान की जो आगे चूँच है ना यहाँ तक है, उसके आगे कुछ भी नहीं है गले से नीचे उतरा ख़त्म सब बराबर है सिर्फ ये छोटी सी जुबान का छोटा सा टुकड़ा जिसको लज्जत देने के लिए जिसको राहत देने के लिए हम चस्के ढूँढते हैं सुकून हासिल करने के लिए हम हलाल हराम की तमीज़ के बगैर माल इकट्ठा करते हैं लेकिन ये यहाँ से गुजरने के बाद ख़त्म है अब कोई बंदा यहाँ पर खड़ा हो के मुझे देख के कहे कि जी आप साहब आपने सुबह ये चीज़ खाई है कोई भी नहीं कह सकता मैं जितना मर्ज़ी बड़ा आलम बन जाऊँ जितना मर्जी बड़ा मैं हज़रत जी ऐसी बातें बताने लग जाऊँ जो अगला बंदा कहे यार वाकई ये तो हमें पता ही नहीं था कि ये भी चीज़ जानते गए हम भी हुजूर के गुलाम गए हुज़ूर की अता होती है पता लग जाता है काफ़ी सारी चीज़ों का लेकिन मैं भी आपको नहीं बता सकता कि आपने आज क्या खाया है तो यार ऐसे खाने का या ऐसी दौलत का क्या करना है जिसको खा के उसके बाद पता ही ना चले थी क्या तो फिर क्यों ना वही हलाल के दो रुपये कमा के उसके साथ ही गुज़ारा किया जाए